अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, मेरा नाम है जाहिद। आप देख रहे हैं ए अजीज़ टेक्निकल चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। तो प्यारे दोस्तों, वीडियो के आगाज़ में ही आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि वीडियो किस टॉपिक पे है। जी हाँ, अगर एसी का इंडोर आवाज़ करता है या वाइब्रेशन करता है तो उसमें हम क्या क्या चीज़ें चेक कर सकते हैं या उसमें क्या फ़ॉल्ट हो सकता है। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और चलते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ। तो दोस्तों, एसी को बंद कर लेने के बाद आप ब्लोअर को ऊपर पुश करके देखें कि इसमें प्ले तो नहीं है। अगर मोटर की तरफ प्ले है तो आपके मोटर के अंदर प्ले हो सकती हैं या बैरिंग ख़राब हो सकते हैं। अगर दूसरी तरफ प्ले है तो आपका बुश ख़राब हो सकता है। तो दोस्तों, स्प्लिट एसी के इंडोर के अंदर अगर आवाज़ या वाइब्रेशन का इशू आता है तो उसमें सबसे ज़्यादा चांसेस इसके बुश के ख़राब होने की सूरत में होते हैं, क्योंकि इसके अंदर एक कार्बन का रिंग होता है। प्रॉपर लुब्रिकेशन ना होने की सूरत में ये कट जाता है और शाफ्ट के अंदर प्ले आ जाती है। ब्लोअर चलते वक्त वाइब्रेशन करता है और एसी में साउंड आता है। दूसरी सूरत में आप ब्लोअर की दूसरी तरफ मोटर वाली तरफ से आप चेक करें कि वहाँ पे प्ले है तो आप मोटर को चेक कर सकते हैं कि उसके बैरिंग ख़राब हैं या बैरिंग खुश्क तो नहीं है। अगर बैरिंग खुश्क हैं तो आप बैरिंग रिप्लेस करेंगे। अदरवाइज़ ज़्यादातर चांसेस इसी बुश के ख़राब होने की सूरत में आवाज़ आती है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये नया वाला बुश है। इसका रिंग बिल्कुल अंदर से साफ़ है और बिल्कुल डायामीटर भी क्लीन है। जैसे कि दूसरा जो डैमेज है एक तरफ से ये कटा हुआ है। तो ऐसे आप चेक भी कर सकते हैं। ये नया वाला है, अंदर से बिल्कुल क्लीन और राउंड में आपको नज़र भी आएगा। तो अगर आपको ये बिल्कुल सेम एक साइज़ के नहीं मिलते तो ये रिंग निकाल के आप रिप्लेस कर सकते हैं। उसके ऊपर वाला जो रबड़ की बॉडी है वो आप पुरानी भी यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये सेम साइज़ का बुश नहीं मिलता तो उसमें भी कोई टेंशन की ज़रूरत नहीं है कि इसके अंदर जो कार्बन का रिंग है आप ये निकाल के रिप्लेस कर सकते हैं। ऊपर की जो रबड़ की बॉडी है आप वो पुरानी वाली भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये डैमेज नहीं होती। अक्सर जो ख़राब होता है तो अंदर का रिंग ख़राब होता है, तो आप सिंपली वो कार्बन का रिंग भी रिप्लेस कर सकते हैं। तो इसका हमने बुश रिप्लेस कर दिया है पूरे का पूरा ही। तो अभी इसको हम चला के देखेंगे और आपको आवाज़ भी सुनाएंगे कि इसमें अभी कोई साउंड नहीं है। दोस्तों, जाने से पहले फिर आपसे वही दरख्वास्त है, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें। आपकी सपोर्ट की चैनल को अशद ज़रूरत है। दुआ में याद रखिएगा। हाज़िर होऊंगा नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।